कहते हैं, मैंने किया है कई बार, आपको एक बार फिर बताता हूं कि शिवजी के डमरू से जो शब्द निकले थे कैलाश पर्वत, वो गणेश जी ने लेकर ताल की जबान में बांधा, और वही शब्द हम सब जितने ताल वादक हैं, ताल योगी हैं, ताल सेवक हैं, वही शब्द हम लोग बजाते हैं, क्योंकि गणेश जी हमारे कुल देव हैं। तो जो पखावज के लिए उन्होंने लिखा था वही अब तबले में भी बजता है। तो एक कल्पना ये थी कि कैलाश पर्वत पर शिव जी का डमरू बज रहा है और उनके शिष्यगण शंख बजा रहे हैं, तो वो दोनों का जो साउंड है वो क्या वातावरण होगा। तो ये कल्पना है, ये एक सेवा है, पूजा है उस वातावरण की तबले में।